लड़के का छोटा गाड़ी गिर के लकड़ी के ऊपर रह जाता है। रास्ते से इस दोनों लड़का और लड़की जा रहा है, मदद करने की जगह में इससे नीचे गिरा देते हैं। ये लड़के इस दोनों के ऊपर घूरने लगता है। जैसे ही देखते ये दोनों इधर से भाग जाता है। भाग कर रखे इस लड़के से लकड़ी के लेके स्कूटर बनाने के लिए काम पर लग जाता है। सबसे पहले कंपास से अच्छी तरह के डिजाइन बना कर एक एक करके नाप कर बनाना शुरू कर देते हैं। सेम गाड़ी को इस तरह करके लकड़ी की मदद से बना देते हैं। बनाने के बाद वापस इस लड़का का पास जाता है, लेकिन लड़का अपनी कार को उठा इस लकड़ी की स्कूटर को प्लास्टिक की हैंड स्कूटर फेंक देते हैं और इन दोनों इसे मजे से चलने लगता है। वैसे आप भी कभी लकड़ी से कुछ बनाए कि नहीं, जरूर कमेंट में बताना।